बाढ़ ने 15 साल का रिकॉर्ड तोड़ा, आसपास के गांवों में पहुंचा पानी। मुरादाबाद जिले में रामगंगा नदी के जलस्तर ने 15 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जो 2010 के बाद सबसे अधिक है। जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर है। जिले में कई गांव बाढ़ से प्रभावित हैं। रामगंगा का जलस्तर हल्के हल्के घटने लगा है। जिले में बाढ़ के पानी ने 15 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। 2010 में आई के बाद रामगंगा नदी का जल स्तर पहली बार 191.46 मीटर तक पहुंचा है। इससे पहले कभी वाटर लेवल इतना कभी नहीं रहा। शाम 6 बजे रामगंगा नदी का जल स्तर 191.25 नापा गया है, जबकि इसका खतरे का निशान 190.60 मीटर है। रामगंगा नदी में पानी घट भले ही रहा है, लेकिन बाढ़ से जिले में कई गांव प्रभावित है। रामगंगा नदी का जलस्तर घटने लगा है, लेकिन ताजपुर माफी में रह रहे लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कुछ घर ऐसे हैं कि जहां नाव की मदद से खाने पीने की चीजें पहुंचाई जा रही है। घरों में आए बाढ़ के पानी की वजह से लोग अपने अपने घर की छतों पर रहने को मजबूर हैं। अधिशासी अभियंता बाढ़ खंड राजेश कुमार ने बताया कि 2010 में आई बाढ़ के बाद रामगंगा में 15 साल बाद सबसे अधिक पानी आया है। बाढ़ का पानी 2010 में 36 घंटे में निकल गया था। इस बार 48 घंटे होने को हैं। बाढ़ का पानी अभी चल रहा है। इसके पीछे कारण यह है कि पहाड़ों के आ रहे पानी के साथ स्थानीय स्तर पर भी वर्षा हो रही है, इसलिए पानी का नदियों में अधिक दबाव है। उन्होंने बताया कि बाढ़ के पानी से अभी कोई बड़ा खतरा नहीं है। कुछ सड़कों को पानी कम होने के कारण खोल दिया गया है। जन प्राइम मीडिया न्यूज के लिए मुरादाबाद से एम सरताज के साथ अनवर हुसैन की रिपोर्ट।